अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ योर ऑल टाइम फेवरेट फूड राबिया। वेलकम डॉक्टर राबियाज़ किचन में। उम्मीद करते हैं सब लोग ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए वेजिटेबल मैकरोनी। इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आने वाली है। और सॉरी थोड़ी सी वीडियो लेट हुई, उसकी भी कुछ वजूहत थी। ओके जी, तो चलते हैं आज की रेसिपी की तरफ। सबसे पहले मैं मैकरोनी को बॉईल करूँ, जिसके लिए मैं ले रही हूँ 1 पैकेट मैकरोनी का। उसके साथ लूँगी ऑयल और हो जाएगा 1 चम्मच नमक। सबसे पहले पानी के अंदर मैकरोनी डालेंगे, 2 चम्मच ऑयल, 1 चम्मच नमक। इसको मिक्स करके छोड़ देंगे उबलने के लिए। हमें बिल्कुल इस तरह की चाहिए, ज़्यादा हम नहीं इसको उबालेंगे। इसका एक हिस्सा हम कच्चा रखेंगे। अब एक कढ़ाई के अंदर हम लोग ऑयल लेंगे, उसमें डालेंगे प्याज, इसके साथ जाएगा चिकन, बिल्कुल छोटे छोटे क्यूब्स में कटा हुआ बोनलेस चिकन है ये। इसको साथ डाल के फ्राई कर लेंगे। इसके साथ मैं डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट, इसके अंदर मैं डाल रही हूँ 1 कप टमाटर प्यूरी और 2 हरी मिर्चें। आप लोग चाहें टमाटर प्यूरी यूज़ को स्किप भी कर सकते हैं, ये टोटली ऑप्शनल है। इसके लिए हम लोग लास्ट में केचप भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसके अंदर जाएगा 1 चम्मच टिक्का मसाला, इसके अंदर जाएगा 1 चम्मच नमक, लाल मिर्च, सफ़ेद मिर्च। इनको डाल के मिक्स कर लेंगे। हम लोग शामिल करें 2 चम्मच सिरका, 2 चम्मच सोया सॉस और इसके अंदर शामिल कर देंगे मटर। ये मैंने स्टीम किया मैं पहले हल्के से इसको। कि वेजिटेबल्स को ऐड कर देंगे। इसके अंदर मैं ले रही हूँ शिमला मिर्च, गाजर और आलू। इन तीनों को मैंने हल्का सा स्टीम किया हुआ है पहले। आप लोग चाहें तो उनको ऐसे डाल के साथ मिक्सर के साथ ही बना सकते हैं। तो मिक्स करके हम लोग 3 से 4 मिनट के लिए पकने देंगे। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट के अंदर मैं डाल रही हूँ बंद गोभी, इसको मिक्स कर लेंगे। अंदर शामिल कर रही हूँ थोड़ी थोड़ी करके मैकरोनी। इसके बाद हम लोग सॉसेज ऐड करेंगे। इसके अंदर मैं शामिल करूँगी अब चिली सॉस, ये मैक्सिमम 2 टेबलस्पून होगा, और मायो गार्लिक सॉस। ये लीजिए, हमारे मैकरोनी बिल्कुल तैयार है। आप इसको डिश आउट करते हैं और इसको बनाइए। मुझे ज़रूर बताइए किस तरह की बनी। इंशाल्लाह मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए मेरी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। हाँ, लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट एंड शेयर कर जाइएगा। अल्लाह हाफिज़।